क्या आपको पता है कि एक गोल्डफिश सिर्फ 3 सेकंड तक ही कुछ याद रख सकती है? क्या आपको ये फैक्ट पहले से ही पता था? हमें कमेंट में जरूर बताएं। चलते हैं नेक्स्ट फैक्ट की तरफ। फैक्ट नंबर 2। क्या आपको पता है डॉल्फिन अपनी एक आंख खोल कर सोती है और उसका दिमाग भी आधा सोता है, और अगर पूरा दिमाग सो गया तो वह पानी में डूबकर मर भी सकती है। इस फैक्ट पे एक लाइक तो बनता है। फैक्ट नंबर 3। क्या आपको पता है डॉल्फिन मछलियाँ पानी के नीचे तक 24 किलोमीटर तक की दूरी को सुन सकती हैं। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही नेचर से रिलेटेड फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में एक और न्यू टॉपिक के साथ। जब तक के लिए बाय।